वैसे तो हमेशा रक्षाबंधन पे ना बुआ हमारे घर पे आती है, लेकिन एक बार पापा ने बोला कि चलो इस बार तो हम बुआ को सरप्राइज कर देते हैं और उनके घर पे चलते हैं रक्षाबंधन मनाने के लिए। तो मैंने काफी ज्यादा खुश हो गई क्योंकि बुआ का घर ना बड़े शहर में और वहाँ पर ना हमेशा मेला लगा रहता है और पता है एक बहुत ही सुंदर पार्क भी है। और सबसे खास बात वहाँ पर है चिंटू, मेरा फेवरेट कजन। तो उसे ना कुनाफा चॉकलेट ना काफी ज्यादा पसंद है, तो मैंने सोचा कि इस बार तो मैं उसके लिए कुनाफा चॉकलेट बना के लेके, तो मैंने उसे राखी बांधी और कुनाफा चॉकलेट दी और वो देख के ना बहुत ज्यादा खुश हो गया और उसने ना मुझे बदले में ना एक सुंदर सी ड्रेस दी। तो अब तो बड़े लोगों की बातें चल रही थी, तो हम सब मिलकर ना वो सुंदर वाले पार्क में खेलने चले और हम खेलते खेलते ना कुछ ज्यादा ही दूर पहुंच गए। वहां से तो हमें घर आने का रास्ता ही नहीं मालूम, तो हम दोनों ही ना एक बेंच पे बैठ के रोने लगे। वो तो वहां से एक आंटी जा रही थी, उनको ना बुआ का घर पता था, तो उन्होंने ना हमें उनके घर पे छोड़ दिया। रक्षाबंधन